Everyone, how are you all? So guys, this is time speed distance session part 2, and we are going to complete the remaining topics. So that is, we are going to discuss relative speeds, trains and boats problem, and races problem. So I'm sure all of you are ready. Guys, the session was scheduled today at 8 o'clock, but due to some technical reasons I couldn't take it at 8 o'clock, so we are starting as per the usual time, that is 9 o'clock. I'm sure all of you are ready. Can you quickly show me a thumbs up, all those who are present, and please ask all your friends to join us quickly. Hi. Right, so guys, let's quickly recap what all we had discussed. Yeah, hi Pradnesh, good evening. So let's quickly recap what all we had discussed. So we had discussed this DST triangle relationship between these three variables, and we had also discussed certain questions, the basic questions, converting minutes to hours, hours to minutes, and kilometer per hour to meter per second, and vice versa. So I'm sure all of you are clear. Hi Adav. Guys, we also had discussed this average speed concept, right? And we had discussed certain special cases based on average speed. Yes Adav, the class was supposed to happen at 8 o'clock, but due to some problem we couldn't conduct it at 8 o'clock, so we are conducting as per the usual time. I'm really sorry that we couldn't do it. I mean, I was expecting that all of you will be here at 7:55, and I was also prepared, but there was some technical issue because of which I had to delay it. Okay, so fine guys. Pradesh, screen is blur, is it? So just do one thing, touch your screen and set your settings. You must be watching at 144 pixel, so set it as 360 or higher one, 480 or something like that. And so you'll be able to see clear screen, because I can see it's crystal clear guys. Okay, so we had discussed the special cases. So when distance traveled for two different journeys are same, so average speed is harmonic mean of those two speeds. So we use this formula, 2s1 s2 upon s1 plus s2. This is the formula that we use. And if the time taken for two different journeys is same, then we simply find out average speed like this, right? So I'm sure all of you are clear. We're just trying to recap what all we have already discussed, right? And you must remember this thing, that when speed increases, the time required to complete the journey goes down. So this is called direct proportional relation. Distance increases, so time increases. Distance, speed, direct proportional, and so on and so forth. So inverse proportional, direct proportional relation, right? So this is what we had discussed last time guys. Okay, so before we proceed guys, this is a bit about myself, in case if you are attending my session for the first time. And we have the best of the educators on this channel, so make sure that all of you have subscribed to our channel and keep learning with us with our daily live sessions. And yes, we have already completed this topics. We are going to discuss this topic today. The remaining topics will be covered today, and there will also be one quiz today guys. So yes, this is going to be very interesting session. And if you are preparing for CAT, definitely you can go for this plus course. In fact, now you can use my referral code to unlock the Unacademy learning app, right? So henceforth, I mean starting from 1st December, whenever you go to app, if you want to see the sessions, you will have to enter my code, that is SHAHA10. So just note down this code so that as and when it is required, you can enter it. You can also go for Unacademy subscription plan so that you can have enhanced learning and keep learning with me guys. So let's proceed with the concept of relative speed. So guys, relative speed comes in the picture when two or more than two bodies travel together, right? So for example, there is a car which is traveling in the eastward direction, another car is traveling in the westward direction. So both the cars are coming towards each other. They are 200 kilometer apart. Now the first car is traveling at 60 kilometer per hour, the second car at 40 kilometer per hour. So can I say in one hour, this first car will travel 60 kilometer distance, the second car will travel 40 kilometer distance. So total distance traveled by both the cars together is 100 kilometer. So this is nothing but the relative speed, 100 kilometer per hour. This is the relative speed. That means the distance between them will reduce by 100 kilometer every hour. So here there is a distance of 200 kilometers. So it will take 2 hours for both the cars to cross each other. Yes, as simple as this. So this is how you apply concept of relative speed. Very simple point. Similarly, if two bodies are traveling in the same direction,
The relative speed will be difference of speeds. Guys, please understand, when two bodies travel in opposite direction, the relative speed will be sum. When two bodies travel in the same direction, the relative speed will be difference. So for example, if you look at this truck is 50 km ahead of this car. Now the truck is traveling at 40 km per hour, the car is traveling at 45 km per hour. So in one hour, I can say car will cover 5 km more than truck. Yes or no, everyone? So this 5 km per hour is nothing but relative speed. Hi Rishabh, how are you? So once again, good evening everyone. Quickly just type something in the chat box so I can see your name. Type hello or something, show me a thumbs up so that I can mark your presence. And I'm having one attendance sheet with me, so I'm just tick marking your attendance for today. Hi Arsh, good evening. Okay, so guys, I'm sure all of you are clear with this concept of relative speed, opposite direction, sum of the speeds, same direction, difference of speeds. Just remember this thing. So let's try for this question. Yeah, hi Manisha, Pranav, Sachin, Shivani. Good evening, guys. Haan, abhi sab log aa gaye bahar. Okay, hi Ashwini. Great, good to see all of you guys. Chalo, please try for this question, everyone. Let's see. Yeah, it's better to keep the same time every day. Hi Chetan, what happened? You are the last one to enter. Okay, so guys, whenever there is any confusion, so you can definitely ping me on the group. I'm sure all of you are connected with me through various groups, right? So for example, you can be part of that placement prep group or aptitude group. If you are preparing for CAT, then you can join this group, CAT underscore discussions group. And of course, you can ping me over here. This is my personal Telegram ID, so you can ping me over here also. Okay, but make sure that you are not in any confusion, right? Come on guys, chalo. A train starts from Delhi at 6 a.m. and reaches Ambala Cant at 10 a.m. The other train starts from Ambala Cant at 8 a.m. and reaches Delhi at 11:30 a.m. So if the distance between Delhi and Ambala Cant is 200 km, then at what time do the two trains meet each other? Hai na? So main yahan pe just draw kar deta hu kya situation diya hai. Delhi and Ambala, these are the two stations, right? The train departing from Delhi, it departs at 6 a.m. and it is we don't know what is the speed, but what we know is the distance between Delhi and Ambala is given as 200 km, guys. Okay, and the Delhi bound train is covering this distance in 4 hours, 6 a.m. se leke 10 a.m. So what is the speed of this train? Can I say 50 km per hour? Because it travels this complete distance of 200 km in 4 hours. So speed is 50 km per hour. Same way, the train from Ambala starts at 8 a.m. and reaches Delhi at 11:30 a.m. That means it takes 3.5 hours to travel this 200 km distance. So guys, what is the speed distance upon time? Distance is 200 km, time is 3.5 hours. So let's simplify this thing. So 3.5 can also be written as 7/2. So multiply this 2 over here. So the speed of this train is 400/7 km per hour. So we know the speeds of each train. Now tell me, what will be the answer, guys? What is the correct option? Everyone, what is the correct option? Please remember guys, the relative speed, the concept of relative speed comes in the picture when both the bodies are moving. Here, when the Delhi bound train starts at 6 a.m. See, Ambala train is not moving. Hi Rutuja, that's correct. It's 8:56. Excellent. When the Delhi
train starts at 6 a.m. The Ambala train is still not moving. So just see what, where is the Delhi bound train at 8 a.m. So can I say in 2 hours, this Delhi train will travel 100 kilometer distance? So at 8 a.m., this Delhi train will be over here and the Ambala train is over here, right, at its location. Now the distance between two trains is 100 kilometer, which they need to cover at the relative speed. So to travel this 100 kilometer distance, how much time will they take? So what is the relative speed? 50 plus 400 by 7, because you know both the trains are coming towards each other. So this will be 50 plus 400 by 7. Now if you just solve this thing, so guys, you know, this will come out to be 700 by it will be 750, this many are 700 by 750. If you convert this, just multiply by 60 to convert it into minutes, so this will come out to be 56 minutes. So after 8 o'clock, it will take 56 more minutes for both the trains to cross each other, and that's why answer should be 8:56 a.m. Have you all understood this, guys? Show me a thumbs up if you all are clear. हमने सिर्फ ये दिखा कि 8 बजे दोनों ट्रेन कहाँ पे है. अंबाला वाली ट्रेन तो अपने यू नो स्टार्टिंग पॉइंट से शुरू हो रही है, अंबाला में ही है, बट दिल्ली ट्रेन मस्ट हैव ट्रैवल 100 किलोमीटर, राइट? सो एट 8 o'clock डिस्टेंस बिटवीन टू ट्रेन्स इज जस्ट 100 किलोमीटर, विच दे नीड टू कवर एट द रिलेटिव स्पीड. रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी? सम ऑफ द स्पीड्स, राइट? सो दैट्स हाउ यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन. क्या सबको समझ में आया दोस्तों? जल्दी से अंगूठा उठाओ और दिखाओ मुझे, ठीक है? ओके, चलो ट्राई फॉर वन मोर क्वेश्चन गाइस, लेट्स सी. कम ऑन, क्या हुआ? सब लोग आज बड़े सुस्त लग रहे हो मुझे. हाँ कुछ और प्लान बना दिया था क्या दोस्तों? वर यू नॉट एक्सपेक्टिंग दिस सेशन टू हैपन? Okay, so guys, 2% start from A and B with the speeds of 29 and 49 kilometer per hour respectively towards each other. You get 2% start from A and B. Nothing is mentioned. That means they must have started at the same time. ठीक है ना? So दो लोगों ने शुरू किया point A and B से, एक दूसरे की तरफ चलना शुरू किया. ठीक है? This person is going at a speed of 29 kilometer per hour. And this person is going at a speed of 49 kilometer per hour, right? After they cross each other, the person from B covers 145 kilometer to reach to A. दोनों ने cross किया होगा. अच्छा मुझे एक चीज बताओ guys, everybody, दोनों कहाँ पे cross करेंगे? क्या middle point पे cross करेंगे, middle से left की तरफ cross करेंगे या right की तरफ मिलेंगे? बताओगे जरा? Where will they cross, guys? Come on, quickly. Arsh, Manisha, Pranav, Sachin, Shivani, Ashwini, Rishabh, Chetan. Yeah, correct. A ki taraf. Absolutely. Kyun? Kyunki B ki speed fast hai. To agar hum isko middle point le rahe hai, to can I say they'll be crossing? They'll be meeting somewhere over here at point C. अब इसके बाद ए को इस तरफ जाना है, बी को इस तरफ जाना है, और बी को कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ रहा है? 145 किलोमीटर. बी को 145 किलोमीटर ट्रैवल करना पड़ रहा है, राइट? तो कैन आई से ए मस्ट हैव ट्रैवल्ड दिस 145 किलोमीटर? एवरीवन, ए मस्ट हैव ट्रैवल्ड दिस 145 किलोमीटर एट द स्पीड ऑफ 29 किलोमीटर पर आवर. तो ए को कितना टाइम लगा होगा ये 145 किलोमीटर ट्रैवल करने के लिए? 5 घंटे का टाइम लगा होगा. तो अगर ए 5 घंटे के लिए चला, तो बी भी तो 5 घंटे के लिए चला होगा. सो 5 घंटे में वो 49 की स्पीड से कितना ट्रैवल करेगा? 245 किलोमीटर ट्रैवल करेगा कि नहीं? मतलब ये डिस्टेंस 245 है, ये डिस्टेंस 145 है, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया? 145 प्लस 245 गाइस कितना हो गया? ये 390 हो गया कि नहीं? दिस इज द आंसर. आंसर इज 390.
Wasn't that an easy question, guys? Wasn't that an easy question? Hai na? Right. So try to solve such question, guys. Chalo aisa ek aur question dikhata hu. सबको ये समझ में आ गया है, जल्दी से मुझे थम्स अप दिखाओ. एवरीवन, इफ यू हैव अंडरस्टूड टाइप यस और शो मी अ थम्स अप सो दैट वी कैन गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. आपका कॉन्फर्मेशन आना जरूरी है ना? कम ऑन गाइस, आज कोई हिल ही नहीं रहा है यार. हाँ, अभी अभी थोड़े कुछ लोग हिले. राइट, चलो ठीक है. हाँ, दैट्स बेटर. ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन, दिस इज अ नाइस क्वेश्चन, शिप वाला क्वेश्चन. So a ship develops a leak 12 kilometers from the shore. Okay. So suppose the shore is over here. The shore is somewhere over here. Okay. And the ship is over here. So ye distance kitna diya aapko? 12 kilometers. Right? Try karo chalo please everyone. चलो मैं अभी प्रकट हो गया वापस. ठीक है, एनी आंसर गाइस, कम ऑन. सो डिस्पाइट द लीक द शिप इज एबल टू मूव टुवर्ड्स द शोर एट अ स्पीड ऑफ 8 किलोमीटर पर आवर. गाइस द शिप इज मूविंग एट अ स्पीड ऑफ 8 किलोमीटर पर आवर. हाउएवर द शिप कैन स्टे अफ्लोट ओनली फॉर 20 मिनट्स. सिर्फ 20 मिनट के लिए वो रह सकती है पानी के ऊपर, फिर डूब जाएगी. इफ रेस्क्यू वेसल वर टू लीव फ्रॉम द शोर towards the ship, it takes 4 minutes to evacuate the crew and passengers of the ship. What should be the minimum speed of the rescue vessel? The rescue vessel is coming from here, say at a speed of x kilometer per hour. Okay, what should be the minimum speed of the rescue vessel in order to be able to successfully rescue the people aboard the ship? Tell me. गाइस, क्या स्पीड होनी चाहिए रेस्क्यू वेसल की? मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए? मैक्सिमम तो कुछ भी हो सकती है, एक मिनट में भी पहुंच सकता है, बट हम मैक्सिमम की बात नहीं कर रहे, हम मिनिमम की बात कर रहे हैं, ताकि डूबने से पहले सब लोगों को बचा लिया जाए. देखो यहां पे क्या लिखा है, द शिप कैन स्टे अफ्लोट फॉर 20 मिनट्स, जिसमें से 4 मिनट तो वो लोगों को ट्रांसफर करने में जाने वाला है. तो टाइम कितना है? कैन आई से वी हैव टोटल 20 मिनट्स टाइम, सॉरी वी हैव टोटल 16 मिनट्स टाइम. कैन आई से 16 मिनट्स में ये शिप और रेस्क्यू वेसल को मिलना पड़ेगा? 16 मिनट्स में ये शिप और रेस्क्यू वेसल को ये 12 किलोमीटर का डिस्टेंस टोटल ट्रेवल करना पड़ेगा. यू नो टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन स्पीड. यहां पे डिस्टेंस कितना ट्रेवल करना है? 12 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करना है. स्पीड कितनी है? तो एक की 8 किलोमीटर पर आर है, दूसरे की x किलोमीटर पर आर ले लेते हैं. अब देखो ये सारा किलोमीटर एंड किलोमीटर पर आर में है, तो ये मिनट्स को भी हमें आर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, इसलिए हम डिवाइड बाई 60 करेंगे, ये आर में आ जाएगा.
डिस्टेंस आपका किलोमीटर में है, स्पीड आपका किलोमीटर पर आवर में है, तो टाइम भी आप मिनट्स में नहीं रख सकते, आपको उसको आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, इसलिए मैंने 60 से डिवाइड कर दिया, करेक्ट? सो माय टाइम इज 16 बाई 60 विच इज इक्वल टू 12 अपॉन 8 प्लस एक्स. जस्ट सॉल्व दिस इक्वेशन गाइज एंड यू विल गेट एक्स एज 37. सो आंसर विल बी 37. सॉल्व करो देखो इसको, इट्स अ सिंपल सॉल्यूशन. आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि 16 मिनट में शिप एंड रेस्क्यू वेसल को मिलके वो 12 किलोमीटर का डिस्टेंस तय करना है, दैट्स इट. जिसमें से शिप का स्पीड आपको पता है, रेस्क्यू वेसल का स्पीड हमें फाइंड करना था, तो हम फाइंड कर सकते हैं ना बाय यूजिंग दैट कॉन्सेप्ट ऑफ रिलेटिव स्पीड. यस एवरीवन, क्या सबको समझ में आ गया? हाँ ओके. यार आज कुछ आप ज्यादा ही उदास लग रहे हो, इतने उदास तो आप कल इंडिया की हार के बाद में भी नहीं थे. कल इंडिया कितने बुरे से हारा ऑस्ट्रेलिया के सामने, तो भी आप इतने उदास नहीं थे. आज क्या हो गया है आपको? अच्छा, इज देयर एनीवन हु इज राइटिंग कैट टुमारो गाइस? कोई कैट का एग्जाम लिख रहा है कल? हाँ, क्या आप में से कोई कल कैट का एग्जाम लिख रहा है? नहीं लिख रहा है, ओके ठीक है. फाइन, चलो. तो गाइज नाउ लेट्स सॉल्व ट्रेन प्रॉब्लम्स. ट्रेन प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं. तो देखो ये ट्रेन प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, अच्छा ऋतुजा आपको नहीं समझ में आया क्या ये क्वेश्चन? देखो मैं एक बार सिंपली बता देता हूं फिर से एक बार. यस, एक बार फिर से समझ लो. सी द शिप इज ओवर हियर एंड द रेस्क्यू वेसल इज ओवर हियर. रेस्क्यू वेसल इज गोइंग दिस साइड एट अ स्पीड ऑफ से एक्स किलोमीटर पर आवर एंड द शिप इज ट्रेवलिंग एट अ स्पीड ऑफ 8 किलोमीटर पर आवर. दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है? 12 किलोमीटर का. शिप कैन स्टे अफ्लोट ओनली फॉर 20 मिनट्स, जिसमें से 4 मिनट को तो लोगों को खाली करने में जाने वाला है. तो कैन आई से दिस यू नो बोथ द शिप एंड रेस्क्यू वेसल नीड टू मीट विद इन 16 मिनट्स टाइम? दैट मीन्स दे नीड टू कवर दिस डिस्टेंस ऑफ 12 किलोमीटर इन 16 मिनट्स टाइम. तो दिस 16 मिनट्स टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस बाई स्पीड करो. ये 16 मिनट्स है उसको हम डिवाइड बाई 60 कर देते हैं ताकि आवर हो जाए. ये मिनट्स की जगह पे मैंने आर कर दिया, विच इज इक्वल टू डिस्टेंस कितना है 12 किलोमीटर और स्पीड कितना होगा? यहाँ पे रिलेटिव स्पीड आएगा, सम ऑफ स्पीड्स 8 प्लस एक्स किलोमीटर पर आवर. बस ये इक्वेशन को सॉल्व करो. सॉल्व दिस इक्वेशन सो यू विल गेट एक्स एस 37. इज इट क्लियर ऋतुजा? है ना? Yeah, so guys, please do not forget to press the like button and please share the session link with your friends also in other groups so that they can also come to know about our channel. Please ask them to join us for daily live session and ask them to subscribe to our channel. Okay, don't forget. Now let's understand train problems. How to solve the train problems? So guys, train ke problem kaise aate hain? Wo aapko bata deta hoon. Dhyan se sunna abhi isko. Theek hai? Train wale problem ye char category mein divide ho jaate hain. So, मैं आपको एक सिंपल सा अप्रोच बता देता हूँ. जल्दी से हम सारे अलग अलग ट्रेन के प्रॉब्लम कवर कर लेते हैं, ठीक है? सो गाइस पहला वैरायटी का प्रॉब्लम आता है जिसमें एक ट्रेन है सपोज 100 मीटर लॉन्ग, इट्स ट्रैवलिंग एट अ स्पीड ऑफ 10 मीटर पर सेकंड एंड फिर आपको पूछा जाएगा कि इन हाउ मच टाइम विल इट क्रॉस अ पर्सन हु इज स्टैंडिंग बिसाइड द रेलवे लाइन. तो व्हेन अ ट्रेन वॉन्ट्स टू क्रॉस अ पर्सन द ट्रेन विल हैव टू ट्रैवल डिस्टेंस इक्वल टू इट्स ओन लेंथ. मतलब अभी ट्रेन का इंजिन पर्सन के पास में है, तब से लेके ट्रेन का लास्ट बोगी वो पर्सन को क्रॉस करेगा तब तक का आपको टाइम निकालना है. सो व्हेनेवर अ ट्रेन वांट्स टू क्रॉस अ पर्सन और अ पोल, रिमेंबर ट्रेन विल हैव टू ट्रैवल डिस्टेंस इक्वल टू इट्स ओन लेंथ. आपको ये तो पता है टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस बाय स्पीड. तो यहाँ पे कितना टाइम लगेगा? तो ट्रेन को 100 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करना है. एट व्हाट स्पीड? एट इट्स ओन स्पीड विच इज 10 मीटर पर सेकंड. तो कितना टाइम लगेगा? 10 सेकंड का टाइम लगेगा ना. इजंट दैट सिंपल गाइस? दूसरा सिचुएशन ले लेते हैं कि द सेम ट्रेन 100 मीटर लॉन्ग ट्रैवलिंग एट अ स्पीड ऑफ 10 मीटर पर सेकंड. नाउ इन हाउ मच टाइम विल इट क्रॉस द पर्सन इफ द पर्सन इज ट्रैवलिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन एट 2 मीटर पर सेकंड.
The person is traveling in opposite direction at 2 meters per second. So once again, remember, when a train wants to cross a person, train will have to travel distance equal to its own length. But at what speed? At the relative speed over here. Now, since the train and person are traveling in opposite direction, guys, the relative speed will be sum of the speeds. So 10 plus 2, 12 meter per second ho jayega. So 100 by 12 karo kitna aayega? 8.33 second ka time lagega. अगर पर्सन भी ट्रेन की डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहा होगा तो 10 माइनस 2 कर देते डिनोमिनेटर में. दैट्स ओनली चेंज. कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन गाइस, राइट? नाउ लेट्स टेक द थर्ड सिचुएशन. द सेम ट्रेन विच इज 100 मीटर लॉन्ग ट्रैवलिंग एट द सेम स्पीड 10 मीटर पर सेकंड. नाउ इन हाउ मच टाइम विल इट क्रॉस अ प्लेटफॉर्म और अ ब्रिज विच इज 150 मीटर लॉन्ग. So guys, when a train wants to cross a platform or a bridge, train will have to travel distance from here to here. So what is this total distance? It's 150 meter plus 100 meter. This is the total distance to be traveled by train. At what speed? At its own speed, which is 10 meter per second. So kitna time lagega ye? 25 second ka time lagega. Kya ye samajh mein aaya sabko? And the fourth scenario, the fourth situation, you know, so in the fourth situation, it's about two trains which are traveling in opposite direction. Suppose pehle train ka length aapko diya hai 100 meter, 10 meter per second ki speed hai. The other train which is 150 meter long and it's traveling at a speed of say 8 meter per second. Ab ye do train ek dusre ko kitne time mein cross karegi? Very simple guys, agar do train ko ek dusre ko cross karna hai, so they will have to travel total distance equal to their length, sum of their lengths. तो दोनों ट्रेन को मिलके इतना डिस्टेंस ट्रैवल करना है. एट व्हाट स्पीड? एट देयर रिलेटिव स्पीड. यहां पर रिलेटिव स्पीड क्या होगी? ऑपोजिट डायरेक्शन है तो सम ऑफ द स्पीड्स करो. सो दिस इज देयर रिलेटिव स्पीड. इतना टाइम लगेगा, जो भी आता है इतने सेकंड का टाइम लगेगा. क्या ये क्लियर है सबको? चार सिचुएशन क्लियर है एवरीवन? शैल आई शो यू द क्वेश्चंस? है ना, तो आपके सारे ट्रेन वाले क्वेश्चंस ये चार सिचुएशन में कवर हो जाते हैं. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड गाइस, आगे भी हमने एक ट्रेन का क्वेश्चन लिया था दिल्ली अंबाला वाला, बट दैट वाज अ डिफरेंट क्वेश्चन. उसमें ट्रेन की लेंथ कंसीडर नहीं होती है. जब दो स्टेशन के बीच में डिस्टेंस काफी ज्यादा होता है, 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर ऐसा डिस्टेंस होता है, तो ट्रेन की लेंथ 100 200 मीटर ये सब कंसीडर नहीं होती है. आर वी क्लियर? तो वो ध्यान में रखना. So please try answer this question guys. Tell me what will be the answer for this question. थोड़ा सोचो, कुछ solve करना पड़ेगा आपको यहाँ पे. This question is not a very easy question. कुछ सोचना पड़ेगा आपको. क्या आएगा इसका answer? देखो यहां पे क्या लिखा है, अ ट्रेन रनिंग एट 54 किलोमीटर पर आवर टेक्स 20 सेकंड टू क्रॉस अ प्लेटफॉर्म, ठीक है, एंड 12 सेकंड्स टू पास अ मैन हु इज वॉकिंग इन द सेम डायरेक्शन एट द स्पीड ऑफ 6 किलोमीटर पर आवर. तो गाइज हमें ट्रेन का लेंथ नहीं पता है, तो लेट्स अज्यूम एक्स मीटर इज द लेंथ ऑफ द ट्रेन. प्लेटफॉर्म का लेंथ नहीं पता है, तो लेट्स अज्यूम वाई मीटर इज द लेंथ ऑफ द प्लेटफॉर्म. व्हेन द ट्रेन क्रॉसेस द प्लेटफॉर्म, तो ट्रेन को टोटल कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा? x प्लस y मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा. एट व्हाट स्पीड? एट इट्स ओन स्पीड. 54 किलोमीटर है तो उसको 5 बाई 18 से मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि मीटर पर सेकंड आ जाए. और ये टाइम हमें दिया हुआ है, कितना टाइम लग रहा है? 20 सेकंड का टाइम लग रहा है. सो दिस इज इक्वल टू 20 सेकंड्स. तो अगर मैं इसको थोड़ा सॉल्व करता हूं गाइस, 18 थ्री जा 54, 5 थ्री जा 15, है ना, तो ये क्या आ जाएगा डिनोमिनेटर में? 15 आ जाएगा. 15 मल्टीप्लाइड बाय 20 कितना आएगा? 300 आ जाएगा. तो x प्लस y, ठीक है, x प्लस y इज इक्वल टू 300 मीटर आ जाएगा. मुझे x प्लस y मिल गया, मतलब लेंथ ऑफ ट्रेन एंड लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म मुझे मिल गया, टोटल मिल गया, उसका इंडिविजुअल नहीं मिला है.
राइट अभी हमें क्या कहा है आगे, एक और चीज बताइए, द सेम ट्रेन क्रॉसेस द पर्सन हु इज ऑल्सो वॉकिंग इन द सेम डिरेक्शन एट अ स्पीड ऑफ 6 किलोमीटर पर आवर। तो ये एक बंदा है जो 6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है, ट्रेन कौन सी स्पीड से जा रही है, 54 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है। ट्रेन की लेंथ तो हमें नहीं पता है, हमने एक्स मीटर लिया हुआ है। सो कैन आई से व्हेन द ट्रेन क्रॉसेस अ पर्सन ट्रेन रिक्वायर्स टू ट्रेवल डिस्टेंस इक्वल टू इट्स ओन लेंथ एक्स मीटर एट वॉट स्पीड एट द रिलेटिव स्पीड। अब दोनों सेम डिरेक्शन में है तो रिलेटिव स्पीड विल बी डिफरेंस ऑफ स्पीड्स, और ये जो भी आता है उसको 5/18 से मल्टीप्लाई करो ताकि मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाए, और ये हमें बताया कि 12 सेकंड आता है, ये टाइम 12 सेकंड का आता है। तो अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो मुझे x क्या मिलेगा, 12 × 54 − 6 = 48 × 5/18। तो गाइस थोड़ा सा इसको सॉल्व करते हैं, 6 × 3 = 18 एंड 16 × 3 = 48, 6 × 2 = 12, तो ये आ जाएगा 160 मीटर। तो देखो हमें x मिल गया, x प्लस y हमें पता था 300 मीटर, जिसमें x 160 मीटर है तो y कितना होना चाहिए, 140 मीटर होना चाहिए कि नहीं, तो इट शुड बी ऑप्शन डी। समझ में आया सबको? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं दोस्तों, करेक्ट। सो अगर आप ये क्वेश्चन कर सकते हो, आप गाइस कोई भी ट्रेन के क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है ना एवरीवन? या करेक्ट। चलो एक और क्वेश्चन लेते हैं, ट्राई फॉर दिस वन, थोड़ा सोचो सोचो गाइस एंड मुझे आंसर बताओ। शिवानी यस दैट्स करेक्ट, देयर वाज ओनली वन ऑप्शन जिसमें टोटल 300 मीटर आ रहा था, सो दैट वाज करेक्ट शिवानी, यू कैन ऑलवेज चेक ऑप्शंस। कैन यू प्लीज थिंक अबाउट दिस क्वेश्चन गाइस, टू ट्रेन ट्रेवल इन ऑपोजिट डायरेक्शन एट अ स्पीड ऑफ 36 किलोमीटर पर आवर एंड 45 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, अ मैन सिटिंग इन द स्लोअर ट्रेन पासिस द फास्टर ट्रेन इन 8 सेकंड्स। तो दो ट्रेन है, एक 36 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है, एंड दूसरी ट्रेन है जो कि 45 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है, राइट एक बंदा है जो यहां पे बैठा है, वो ये ट्रेन को, ये फास्ट ट्रेन को 8 सेकंड में क्रॉस कर रहा है। सो फाइंड द लेंथ ऑफ द फास्टर ट्रेन एंड दैट्स करेक्ट ऋतुजा, इट्स 180 मीटर। गाइस यहां पे ध्यान से देखो, यहां पे आपको ये ट्रेन पे ध्यान ही नहीं देना है, कैन आई से बंदा ट्रेन के अंदर बैठा है तो बंदे की स्पीड कितनी हो गई, व्हाट इज द स्पीड ऑफ दिस पर्सन, इट्स 36 किलोमीटर पर आवर। सो हाउ मच टाइम विल द ट्रेन टेक टू यू नो क्रॉस दिस पर्सन, सो कैन आई से व्हेन अ ट्रेन वांट्स टू क्रॉस अ पर्सन ट्रेन विल हैव टू ट्रेवल डिस्टेंस इक्वल टू इट्स ओन लेंथ दैट इज एक्स मीटर, एंड यहां पे स्पीड क्या होगी, तो रिलेटिव स्पीड आएगी, तो पर्सन की स्पीड 36 है, ट्रेन की स्पीड 45 है, तो इतने किलोमीटर पर आवर हुआ, उसको 5/18 से मल्टीप्लाई करो तो मीटर पर सेकंड में हो जाएगा, और आपको बताया है ये कितने टाइम में पास करता है, 8 सेकंड्स में पास करता है, सो दिस इज गिवन एज 8 सेकंड्स। आपको बस ये इक्वेशन सॉल्व करना है, जस्ट नीड टू सॉल्व दिस इक्वेशन गाइस, एज सिंपल एज दिस। तो इसको सॉल्व करते हैं तो x क्या आ जाएगा, 8 × 36 + 45 कितना होगा, 81 × 5/18, करेक्ट। तो कैन आई से 2 × 9 = 18, 9 × 9 = 81, 2 × 4 = 8, तो ये आ जाएगा 180 मीटर, करेक्ट। बाकी सबके आंसर्स क्यों नहीं आ रहे हैं, सबके आंसर आने चाहिए दोस्तों,
ये तो मुझे ऐसा लग रहा है एक आसान सा क्वेश्चन था, सिर्फ आपको ये समझना था कि ट्रेन, अब बंदा एक स्लोअर ट्रेन में बैठा है, मतलब बंदे की स्पीड ही 36 हो गई, तो ट्रेन को बंदे को क्रॉस करना है, मतलब ट्रेन को खुद की लेंथ के बराबर का डिस्टेंस ट्रेवल करना है। एट व्हाट स्पीड? एट द रिलेटिव स्पीड, क्योंकि बंदा भी तो मूव कर रहा है, ऑपोजिट डिरेक्शन है, तो सम ऑफ द स्पीड्स करो, 5/18 से मल्टीप्लाई करके मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करो गाइस, है ना। सो इस तरीके से आप ये ट्रेन वाले क्वेश्चन कर सकते हो दोस्तों, राइट। सो दिस इज अ चैलेंजिंग क्वेश्चन, सो प्लीज ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन आफ्टरवर्ड्स गाइज। आई एम गिविंग यू दिस क्वेश्चन फॉर होमवर्क, तो आप क्या कर सकते हो, आफ्टर द सेशन यू कैन जस्ट प्ले दिस वीडियो वंस अगेन। अभी का टाइम नोट कर लो, यू नो 35 मिनट के बाद ये क्वेश्चन आया है, तो आप सीधा टाइमर को 35 मिनट्स पे ले जा सकते हो एंड यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन, क्योंकि मैंने सेशन एग्जैक्टली 9 o'clock को शुरू कर दिया था, राइट एवरीवन। चलो बोट्स एंड ट्रीम कर स्ट्रीम करे, आर यू ऑल रेडी फॉर बोट्स एंड स्ट्रीम्स? हाउ मेनी ऑफ यू नो स्विमिंग गाइस? क्या सबको स्विमिंग आता है? किसी ने रिवर में स्विम किया है कभी? बताओ जल्दी से। सिटीज में तो ऑफकोर्स लोग स्विमिंग पूल में बड़ी मुश्किल से जाते हैं, गांव में लोग कहाँ कहाँ पे स्विम करते हैं, रिवर में करते हैं, कुएं के अंदर मैंने लोगों को स्विम करते हुए देखा है। दैट्स वेरी सरप्राइजिंग, डेयरिंग है, बट या दैट्स द ट्रेडिशन इन द विलेजेस। यस गाइस, आप लोग करते हो क्या स्विमिंग? यस सचिन इज सेइंग यस, व्हाट अबाउट अदर्स? ठीक है, सो गाइस यू नो रिवर में ही सीखा है। ओके, आई सीन पीपल स्विमिंग इन गंगा रिवर, जस्ट सी द डेयरिंग यार, मतलब गंगे रिवर में स्विम करना दूर से ही वो हो जाता है, या इवन पीपल स्विम इन ओशन, सी में स्विम करते हैं। ओके फाइन गाइस, तो कुछ चीजें आपको समझनी है कि सी समंदर में पानी का करंट नहीं होता है, लेक में पानी का करंट नहीं होता है, लेकिन रिवर में पानी का करंट होता है। अगर सपोज आप अपनी बोट लेके एक रिवर में चले गए एंड द रिवर इज फ्लोइंग एट से 2 km/h, तो आप कुछ भी नहीं करोगे तो भी आपकी बोट हर घंटे 2 km ट्रेवल करेगी। अब उसमें सपोज ये रिवर है, द रिवर इज फ्लोइंग एट अ स्पीड ऑफ 2 km/h, अगर आप उसमें अपनी बोट को 5 km/h की स्पीड से ट्रैवल कराओगे तो इफेक्टिव स्पीड क्या हो जाएगी? 7 km/h हो जाएगी। सो गाइस दिस सिचुएशन इज कॉल्ड डाउनस्ट्रीम। डाउनस्ट्रीम मतलब राइडिंग योर बोट इन द डायरेक्शन ऑफ द करंट ऑफ द रिवर, ठीक है ना। तो डाउनस्ट्रीम क्या होता है? स्पीड ऑफ बोट प्लस स्पीड ऑफ स्ट्रीम, उसका ऑपोजिट हो जाता है अपस्ट्रीम। यू आर यू नो राइडिंग योर बोट ऑपोजिट इन द ऑपोजिट डायरेक्शन ऑफ द रिवर, तो उसमें स्पीड क्या हो जाएगी? x-y km/h, बस इतना सिंपल है। अच्छा, काफी बार आपको डाउनस्ट्रीम स्पीड दिया जाता है एंड अपस्ट्रीम स्पीड दिया जाता है, तो SD प्लस SU डिवाइड बाई 2 करोगे तो स्पीड ऑफ बोट मिलेगा। देखो ये दोनों को मैं ऐड करूंगा, x+y एंड x-y को ऐड करेंगे तो क्या बचेगा? 2x बचेगा, डिवाइड बाई 2 किया तो क्या मिल गया? x, विच इज नथिंग बट स्पीड ऑफ बोट। सेम वे डाउनस्ट्रीम माइनस अपस्ट्रीम करोगे तो बाई 2 करोगे तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम मिल जाएगा। स्पीड ऑफ स्ट्रीम कहो, स्पीड ऑफ रिवर कहो, सब सेम है। अभी क्लियर गाइस? सो कीपिंग दिस इन माइंड यू नीड टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, बट बिफोर दैट यस, इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर कैट और अदर MBA एंट्रेंस एग्जाम गाइस, रिमेंबर दिस कोड। यूजिंग दिस कोड नाउ यू कैन अटेंड माई फ्री सेशंस। माई कोड इज SHA10, तो आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर सकते हो एंड यू कैन अटेंड माई फ्री सेशंस, ओके, जस्ट बाई रिमेंबरिंग दिस कोड। सो प्लीज नोट डाउन दिस कोड एंड यू कैन ऑल्सो गो फॉर प्लस सब्सक्रिप्शन ऑफ अनअकैडमी, सो यू कैन एन्जॉय मोर बेनिफिट्स, यू कैन स्टे कनेक्टेड विथ मी ऑन माई ग्रुप इफ यू आर प्रिपेरिंग फॉर कैट, ठीक है। वेरियस सब्सक्रिप्शन प्लान्स आर इन फ्रंट ऑफ यू। सो गाइज, इफ यू आर प्रिपेरिंग फॉर कैट 2021, देन यू कैन गो फॉर 12 और 24 months प्लान, दैट वुड बी रियली हेल्पफुल टू यू एंड यू विल गेट कंप्लीट गाइडेंस फ्रॉम मी। नॉट ओनली दैट गाइज, मैंने एक URL तैयार किया है, आप ये URL को कभी टाइप करना, इस पर आपको काफ़ी सारे वीडियो लेक्चर के वीडियो लिंक्स मिलेंगे एंड आपको लेक्चर नोट्स मिलेंगे, तो आप सारे लेक्चर के वीडियो लिंक्स एंड नोट्स यहाँ से ओपन कर सकते हो।
टॉपिक वाइज क्लासिफाइड किया गया है, कहाँ के अनअकैडमी लर्निंग ऐप के जो वीडियोज़ है वो यूट्यूब वाले नहीं, ठीक है। तो आप इससे भी एक्सेस कर सकते हो, ये पूरा फ्री है। सो प्लीज़ वॉच ऑल दिस वीडियोज एंड शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स ऑल्सो। फाइन, तो चलो इसका मुझे आंसर बताओ अभी, प्लीज टेल मी द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन गाइस। फिर इसके बाद मैं आपको रेसिस बताता हूँ, ठीक है। रेसिस में काफी अलग अलग वैरायटी के क्वेश्चंस आते हैं, सो विल डिस्कस फ्यू वैरायटीज गाइस। अच्छा एक चीज मुझे बताओ, आपका सिलॉजिज्म हुआ था क्या गाइस? क्या ये टॉपिक डिस्कस हुआ था, सिलॉजिज्म, वेन डायग्राम्स, सम कैट्स आर डॉग्स एंड वो वाला, सम कैट्स आर डॉग्स, ये वाला टॉपिक कराया गया था, सिलॉजिज्म कहते हैं उसको। चेतनी सिंह यस, व्हाट अबाउट अदर्स, मनीषा, अदर्व यस, ऋतुजा, शिवानी, प्रणव, सचिन एंड ऑल अदर्स, अर्श, करण, ऋषभ, प्रदेश, कम ऑन गाइस क्विकली टेल मी। हाँ आकाश सर ने लिया था, ठीक है राइट। तो क्या ये टॉपिक क्लियर है सबको या एक बार और करना है, थोड़ा और प्रैक्टिस करने की जरूरत है या सबको आ गया था? हाँ शेल आई एक बार और ले ले, क्योंकि गाइज एप्टीट्यूड एग्जाम में इसके काफी क्वेश्चंस आते हैं एप्टीट्यूड में, है ना। हाँ प्रणव 5 hours, दैट्स करेक्ट गाइज, प्रणव ने आंसर भी बता दिया। हाँ अर्श ने भी बता दिया, अ बोट ट्रेवल्स एट अ स्पीड ऑफ 18 किलोमीटर पर आवर इन स्टिल वाटर इफ इट ट्रेवल्स 80 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम एंड इन फोर आवर्स। नाउ सी प्लीज अंडरस्टैंड गाइज, 80 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम इन 4 hours, सो व्हाट इज स्पीड डाउनस्ट्रीम, इट्स 80/4 किलोमीटर पर आवर, डिस्टेंस अपॉन टाइम इज स्पीड, सो ये आ जाएगा 20 किलोमीटर पर आवर। डाउनस्ट्रीम स्पीड क्या होती है, स्पीड ऑफ बोट प्लस स्पीड ऑफ रिवर, और बोट की स्पीड तो हमें पता है 18 है, तो रिवर की स्पीड कितनी होगी 2, ये समझ में आ गया। अब अपस्ट्रीम स्पीड क्या हो जाएगी, स्पीड ऑफ बोट माइनस स्पीड ऑफ रिवर, दैट इज 16 किलोमीटर पर आवर इज द अपस्ट्रीम स्पीड, और ये स्पीड से 80 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करना है तो कितना टाइम लगेगा, 5 hours का टाइम लगेगा कि नहीं, करेक्ट। इट वॉज दिस सिंपल, सिर्फ आपको स्पीड ऑफ रिवर निकालना था, फिर अपस्ट्रीम निकालना था, तो आंसर आ जाएगा करेक्ट। सेम वे दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो इजी, प्लीज ट्राई फॉर दिस वन, प्लीज ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन, दिस इज अ स्लाइटली बेटर क्वेश्चन। कितना आएगा इसमें रेशियो, सो गाइज एक रिवर है वो ऐसे फ्लो कर रही है, ठीक है, हमें ये नहीं पता है रिवर किस तरफ फ्लो कर रही है। अंकुर टेक्स 1 hour to row फ्रॉम पटना टू रांची, ठीक है, पटना से रांची जाने के लिए उसको 1 hour लग रहा है, लेकिन 5 hours टू ट्रेवल फ्रॉम रांची टू पटना, सो डेफिनेटली कैन आई से रिवर शुड बी फ्लोइंग फ्रॉम पटना टू रांची, तभी उसको कम टाइम लग रहा है, ठीक है ना एवरीवन।
तो यहां पे स्पीड ऑफ बोट ले लो एक्स किलोमीटर पर आवर, स्पीड ऑफ रिवर ले लो वाई किलोमीटर पर आवर। सो अभी हमें ये डिस्टेंस भी नहीं पता है, सो लेट्स अज्यूम दिस डिस्टेंस राइट एस डी किलोमीटर। तो हमें क्या दिया हुआ है, दिस यू नो डी किलोमीटर अपॉन एक्स प्लस वाई, ये दिया है वन, एंड सेम वे डी अपॉन एक्स माइनस वाई ये हमें दिया है फाइव। तो बस ये दोनों इक्वेशन का रेशियो ले लो, तो डी कैंसिल हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, एक्स माइनस वाई अपॉन एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 1/5, ऐसा मिलेगा। क्या ये समझ में आ रहा है सबको दोस्तों, आर यू ऑल एबल टू अंडरस्टैंड दिस। मैंने क्या किया, डी डिस्टेंस अपॉन डाउनस्ट्रीम स्पीड किया तो मुझे टाइम मिलेगा विच इज 1 आवर, डिस्टेंस अपॉन अपस्ट्रीम स्पीड किया तो मुझे टाइम मिलेगा विच इज गिवन एज 5 आवर्स। तो ये दो जो इक्वेशन बने उसका रेशियो ले लिया तो मुझे ये मिल गया। अब इसको सॉल्व करते तो क्या आएगा, 5x-5y इज इक्वल टू एक्स प्लस वाई, और इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा 4x इज इक्वल टू 6y और x बाई वाई इज इक्वल टू 3/2। तो आपको पूछा है फाइंड द रेशियो ऑफ स्पीड ऑफ बोट इन द स्टिल वाटर टू दैट ऑफ रिवर, सो इट शुड बी 3:2, ऑप्शन डी दिस इज द रेशियो। समझ में आया गाइस, मैं एक बार फिर से बता देता हूं, बोट का स्पीड मैंने एक्स किलोमीटर पर आवर ले लिया, ठीक है। रिवर का स्पीड मैंने वाई किलोमीटर पर आवर ले लिया, तो मेरा डाउनस्ट्रीम स्पीड हो जाएगा एक्स प्लस वाई, मेरा अपस्ट्रीम स्पीड हो जाएगा एक्स माइनस वाई। और मुझे क्या बताया कि अंकु टेक्स 1 आवर टू रो फ्रॉम पटना टू रांची, वो डिस्टेंस हमने डी किलोमीटर ले लिया, पटना टू रांची डिस्टेंस हमने डी किलोमीटर ले लिया। तो ये 1 आवर जो है, आपको पता है टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस बाई स्पीड, सो 1 आवर इज इक्वल टू डी किलोमीटर डिस्टेंस डिवाइड बाई स्पीड डाउन स्ट्रीम राइट। तो डाउन स्ट्रीम स्पीड कितना है हमारा, एक्स प्लस वाई करेक्ट किलोमीटर पर आवर। सेम वे 5 आर इज इक्वल टू डी किलोमीटर अपॉन अपस्ट्रीम स्पीड दैट इज एक्स माइनस वाई किलोमीटर पर आवर। अब मैंने क्या किया, ये फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन से डिवाइड कर दिया दोस्तों। तो अगर ये डिवाइड करेंगे तो ये डी डी कैंसिल हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, आपको कुछ ऐसा मिल रहा है 1/5 इज इक्वल टू 1 अपॉन x प्लस वाई डिवाइड बाई 1 अपॉन x माइनस वाई। तो ये ऊपर जाता है, ये नीचे मल्टीप्लाई करता है, सॉल्व करो तो आपको एक्स बाई वाई मिलेगा 6/4 विच इज नथिंग बट 3/2। सो दैट्स व्हाई आई सेड ऑप्शन डी। क्लियर है सबको, एवरीवन, है ना। सो दैट वाज एन इजी क्वेश्चन गाइस राइट। चलो कुछ और करते हैं दोस्तों, लेट्स लुक एट दिस वन, लीनियर रेसिस लेते हैं, बड़े मस्त क्वेश्चन होते हैं। सी रेसिस वाले जो क्वेश्चन है ना, वो इस तरीके से आप क्लासिफाई कर सकते हो, लीनियर रेस, सर्क्यूलर रेस। लीनियर मतलब स्ट्रेट रेस ट्रैक है, ठीक है, एंड सर्कुलर मतलब ऐसा सर्कुलर रेस ट्रैक है। लीनियर रेस में दो पार्टिसिपेंट के क्वेश्चन आते हैं, थ्री पार्टिसिपेंट के क्वेश्चन आते हैं, सर्कुलर रेस में भी टू पार्टिसिपेंट के क्वेश्चन आते हैं, थ्री पार्टिसिपेंट के क्वेश्चन आते हैं। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप क्लासिफाई कर सकते हो राइट। हाय कोमल, यस, सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड हाउ टू सॉल्व ईच ऑफ दिस वैरायटी ऑफ क्वेश्चन। इट विल टेक जस्ट 10 मिनट्स फॉर यू टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग, 10 to 15 मिनट्स गाइस। फिर हम थोड़े क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एंड देन विल स्टार्ट विद द टेस्ट, ठीक है। सब लोग श्योर कर लेना दोस्तों, आज हम क्वीज कंडक्ट करने वाले हैं, तो आप सबके पास में अनअकैडमी लर्निंग ऐप होना चाहिए। नहीं है तो प्ले स्टोर से जल्दी से डाउनलोड कर लो, फिर उसमें रजिस्टर करोगे तब गोल सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो उसमें गोल में कैट सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर इतना करके रख दो, फिर मैं जब क्वीज शुरू कराऊंगा तो मैं यहाँ पे दिखाऊंगा कैसे टेस्ट शुरू करना है। Everyone, you can also ask your friends to join us so that we can have more students to take up the test. It's a free quiz for everyone. ठीक है, so it will be fun, guys. जितने ज़्यादा student होंगे उतना मज़ा आएगा. तो जल्दी से group पे भी डाल देना. Arsh, Adharva, Chetan, please group पे डाल देना कि test शुरू हो रहा है. जब test शुरू होने वाला हो ना, उसके 5 मिनट पहले group पे डाल देना, ताकि सब लोग आ जाएंगे और code भी डाल देंगे. ठीक है,
चलो सो गाइस, दो पार्टिसिपेंट के क्वेश्चन कैसे होते हैं, तो यू नो इसमें कुछ पॉइंट्स आपको समझना है. हेड स्टार्ट, तो हेड स्टार्ट कैन बी इन टर्म्स ऑफ डिस्टेंस, इट कैन बी इन टर्म्स ऑफ टाइम. अब ये हेड स्टार्ट का मतलब क्या होता है, तो गाइस दो लोग हैं ए एंड बी. अब ये 100 मीटर का रेस ट्रैक है, तो ए क्या करता है, बी को 10 मीटर का हेड स्टार्ट दे देता है, मतलब बी 10 मीटर आगे से दौड़ना शुरू करता है. अब इस केस में ए और बी साथ में दौड़ना शुरू करते, तो बी यहां पे पहुंचेगा तब ए भी यहां पे पहुंचेगा. सो अगर आपको क्वेश्चन में ऐसा लिखा है कि इन अ रेस ऑफ 100 मीटर ए कैन गिव बी अ हेड स्टार्ट ऑफ 10 मीटर्स, उसका मतलब ये हुआ जितने टाइम में ए 100 मीटर ट्रैवल करता है उतने ही टाइम में बी 90 मीटर ट्रैवल करता है. तो व्हाट इज द रेशियो ऑफ स्पीड गाइस, इससे हम उनकी रेशियो ऑफ स्पीड निकाल सकते हैं, 10:9, वेरी सिंपल. सेम वे हेड स्टार्ट कैन बी इन टर्म्स ऑफ टाइम ऑल्सो. अब टाइम वाला हेड स्टार्ट है तो उसमें क्या होगा, तो दोनों सेम जगह से दौड़ना शुरू करते हैं, लेकिन ए बी को क्या कहता है कि तू दौड़ना शुरू कर दे, तेरे 10 सेकंड के बाद मैं दौड़ना शुरू करता हूं. तो बी ने दौड़ना शुरू कर दिया, फिर उसके 10 सेकंड के बाद इन्हें दौड़ना शुरू किया, और तब भी दोनों फिनिशिंग पॉइंट पे एक साथ में पहुंचते हैं. मतलब ए को जो टाइम लगा, ठीक है, ए को अगर x सेकंड का टाइम लगता है तो बी को x प्लस 10 सेकंड का टाइम लगेगा 100 मीटर दौड़ने के लिए. दिस इज व्हाट यू कैन मेक आउट. सो दिस इज कॉल्ड हेड स्टार्ट इन टर्म्स ऑफ टाइम, दिस इज कॉल्ड हेड स्टार्ट इन टर्म्स ऑफ डिस्टेंस. ऐसे कुछ टर्म्स यूज होते हैं, हेड स्टार्ट एंड ऑल, राइट. तो गाइज यहां पे हम कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है. लुक एट दिस एग्जाम्पल गाइज. सेम वे तीन लोगों के भी रेस के क्वेश्चन आते हैं, तो उसको मैं बताऊंगा थोड़े से अलग अप्रोच से सॉल्व करना है. गाइज सिर्फ इसको 40 कर देना और इसको 20 कर देना, ठीक है. Now solve this question. In a race of 200 meter, A can give B a head start of 40 meter. मतलब A जब 200 meter दौड़ता है तो उतने time में B कितना दौड़ता है, 160 meter दौड़ता है. A can give B a head start of 40 meter. मतलब जितने time में A 200 meter दौड़ता है, B कितना दौड़ेगा, 160 meter. If A runs at a speed of 20 meter per second, अगर A की speed 20 meter per second है, तो B की स्पीड कितनी होनी चाहिए गाइस, कैन आई से B की स्पीड 16 मीटर पर सेकंड होनी चाहिए. क्या ये समझ में आ रहा है, राइट. सो हाउ मेनी सेकंड्स बिफोर A शुड B स्टार्ट इन ऑर्डर टू रीच द फिनिशिंग लाइन टुगेदर, ठीक है ना. तो अब ये देखो, A तो 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है, B 16 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रहा है. तो अगर 200 मीटर दौड़ना है तो टाइम कितना लगेगा A को बताओगे, कहने से ए को 10 सेकंड का टाइम लगेगा, और वही 200 मीटर के लिए बी को कितना टाइम लगेगा, 200 बाई 16 इतने सेकंड का टाइम लगेगा. तो व्हाट इज 200 बाई 16 गाइस, इट्स 100 बाई 8, और यू कैन से 12.5 सेकंड का टाइम लगेगा, ठीक है. तो बी को ऐसे कितना ज्यादा टाइम लग रहा है, 2.5 सेकंड ज्यादा लग रहा है, मतलब ए शुड गिव बी अ हेड स्टार्ट ऑफ 2.5 सेकंड्स. A should give B a head start of 2.5 seconds. क्या ये समझ में आया सबको? Guys, ये समझ में आया आपको मैंने कैसे किया? दोनों की स्पीड फाइंड कर ली मैंने, फिर मैंने ये देखा कि दोनों को 200 मीटर दौड़ने के लिए कितना टाइम लगता है. तो A को 10 सेकंड लगता है, B को 200 मीटर दौड़ने के लिए 12.5 सेकंड लगता है, मतलब B को 2.5 सेकंड एक्स्ट्रा लगने वाला है. तो A can give B a head start of 2.5 seconds. ये कैसा होता है, दो भाई होते हैं, एक बड़ा वाला भाई एक छोटा वाला भाई. तो बड़ा वाला भाई क्या करता है पता है, छोटे भाई को कहता है चल तू दौड़ना शुरू कर दे, फिर वो थोड़ा आगे दौड़ जाता है, फिर वो दौड़ना शुरू करता है ताकि दोनों फिनिशिंग लाइन पे सेम टाइम पे पहुंचे. यू नो दिस सिमिलर काइंड ऑफ सिचुएशन. अब इसका एक शॉर्टकट है गाइस, देयर इज अ शॉर्टकट टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. इतना ज्यादा करने की जरूरत ही नहीं है, आप दो स्टेप में इसको ला सकते हो, दो स्टेप भी नहीं, एक ही स्टेप में इसको सॉल्व कर सकते हो. तो शॉर्टकट क्या है, लेट्स अंडरस्टैंड द शॉर्टकट एवरीवन. A, B, ये 40 मैंने किया था, ये 20 किया था, ध्यान से सुनना, ठीक है. जब A 200 दौड़ता है तो B 160 दौड़ता है ना, तो उनकी स्पीड का उनका रेशियो क्या हो गया, कहना से 5:4 इज द रेशियो ऑफ द स्पीड. 5:4 कहो या 10:8 कहो, दिस इज द रेशियो ऑफ द स्पीड. सो व्हाट विल बी रेशियो ऑफ टाइम टेकन, रेशियो ऑफ टाइम टेकन शुड बी, मैं 5:4 ही लिखता हूं यहां पे गाइस, वो बेटर रहेगा. तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, 4:5 हो जाएगा,
है ना। अब यहां पे ए की स्पीड 20 मीटर पर सेकंड है, तो 20 मीटर पर सेकंड से 200 मीटर दौड़ने के लिए ए को कितना टाइम लगने वाला है, 10 सेकंड का टाइम लगेगा। तो 4 की जगह पे 10 सेकंड है, तो 5 की जगह पे क्या आएगा, 12.5 सेकंड आएगा कि नहीं। तो मतलब बी को ए से 2.5 सेकंड्स ज्यादा लगने वाला है। दैट्स इट, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इतना सारा लिखने की भी जरूरत नहीं होनी चाहिए। आपने जैसे ही देखा 200 और 160, रेशियो ऑफ स्पीड मिला 5:4, तो रेशियो ऑफ टाइम मिल जाएगा 4:5। ए को 10 सेकंड लग रहा है तो बी को 12.5 सेकंड लगना चाहिए, मतलब ए शुड गिव बी अ हेड स्टार्ट ऑफ 2.5 सेकंड्स। समझ में आया सबको? यस, सो डोंट फॉरगेट टू प्रेस द लाइक बटन गाइस। ओके, एंड प्लीज शेयर दिस वीडियो सेशन लिंक विथ ऑल योर फ्रेंड्स, एवरीवन, है ना। ओके, चलो अभी तीन पार्टिसिपेंट का क्वेश्चन देखते हैं। ये भी आसान सा एक क्वेश्चन है, बता सकते हो इसमें क्या आएगा? सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस, फिर हम सर्कुलर रेसेस देखते हैं। तो जो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, ए बी सी डिस्टेंस उनको कितना ट्रैवल करना है, 100, 200, 300। तो कहना है से उनका स्पीड का रेशियो बी 1:2:3 होना चाहिए अगर उनको सेम टाइम में इतना डिस्टेंस ट्रैवल करना है। डिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्पीड, मोर डिस्टेंस सो मोर स्पीड। So, जितना डिस्टेंस का रेशियो है उतना ही स्पीड का रेशियो होना चाहिए, ठीक है ना। बी की स्पीड हमें पता है 42 है, तो ए की स्पीड कितनी होनी चाहिए और सी की स्पीड कितनी होनी चाहिए दोस्तों, बताओ जल्दी से मुझे। करेक्ट, यहां पे 63 आना चाहिए और यहां पे 21 आना चाहिए। ऑप्शन डी, नहीं ऑप्शन बी। डू यू ऑल अग्री विद दिस गाइस, है कि नहीं? काफी आसान सा क्वेश्चन था ये तो। चलो प्लीज ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन एवरीवन, लेट्स सी। नाउ दिस इज ऑफ थ्री पार्टिसिपेंट्स लीनियर रेस क्वेश्चन, तीन पार्टिसिपेंट का क्वेश्चन ही है। कम ऑन गाइस क्विकली, या 140 मीटर, दैट्स करेक्ट। नो 140 मीटर नहीं आएगा, हाँ 140 मीटर नहीं आएगा। प्रणव चेक करो कैलकुलेशन, हैरी नीड्स टू गिव मैग एन एडवांटेज ऑफ 40 मीटर इन अ 400 मीटर रेस। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हैरी जब 400 मीटर दौड़ता है तो मैग कितना दौड़ेगी, 360 मीटर दौड़ेगी, राइट? सो दैट टू ऑफ देम रीच एट द सेम टाइम। पैरी रिक्वायर्स एन एडवांटेज ऑफ 100 मीटर अहेड ऑफ मैग इन अ रेस ऑफ 400 मीटर, ठीक है ना। सो मैग जब 400 मीटर दौड़ता है तो पैरी कितना दौड़ेगी गाइस, पैरी 300 मीटर ही दौड़ती है ना।
अभी आपको क्या पूछा है, हाउ मेनी मीटर्स अहेड टू हैरी विल पेरी हैव टू स्टार्ट इन अ 400 मीटर रेस। प्लीज अंडरस्टैंड गाइस, मैक जब 400 दौड़ता है तो पेरी 300 दौड़ती है, तो मैक 360 दौड़ेगा तो पेरी कितना दौड़ेगी। तो कैन आई से हमने ये 10% कम किया, तो इसको भी 10% कम कर दो, तो ये कितना आ जाएगा, 270 आएगा। मतलब हैरी जब 400 दौड़ता है तो मैक 360 दौड़ेगा और पैरी 270 दौड़ेगी। सो ये कितना डिस्टेंस का उसको लीड देना पड़ेगा, 130 मीटर कम दौड़ेगी पैरी, मतलब यू नो ही विल हैव टू गिव हेड स्टार्ट ऑफ 130 मीटर। एवरीवन दैट्स करेक्ट, 130 मीटर इज द करेक्ट आंसर, राइट? प्लीज अंडरस्टैंड इट शुड बी 130 मीटर, correct? So there are few more questions, you can definitely try this question. Now let's quickly understand circular races. Guys, circular races mein kya hota hai, in a circular race of 300 meter, A runs at a speed of 10 meter per second, then he will be at the starting point after every 30 second. Do you agree with this or not? A yahan se daudna shuru karta hai, aise clockwise direction mein, 300 meter ka hai race track, aur wo 10 meter per second ki speed se daudta hai, to ye 300 meter travel karke kitne second mein wapas aayega, 30 सेकंड के बाद यहां पे आएगा। सो 30 सेकंड पे स्टार्टिंग पॉइंट पे आया, फिर 60 सेकंड पे आया, फिर 90 सेकंड पे आया, एंड सो फोर्थ। इन द सेम रेस इफ बी रन्स एट अ स्पीड ऑफ 15 मीटर पर सेकंड, अगर बी 15 मीटर पर सेकंड से दौड़ता है तो उसको ये 300 मीटर ट्रैवल करने के लिए कितना टाइम लगेगा, 20 सेकंड लगेगा। तो 20 सेकंड के बाद आएगा, फिर 40 सेकंड के बाद आएगा, फिर 60 सेकंड के बाद आएगा, 80 सेकंड, एंड सो फोर्थ। सो देखो ए 30, 60, 90 ऐसे सेकंड के बाद में स्टार्टिंग पॉइंट पे आ रहा है, बी 20, 40, 60 एंड सो फोर्थ ऐसे टाइम के बाद में स्टार्टिंग पॉइंट पे आ रहा है, तो दोनों स्टार्टिंग पॉइंट पे साथ में कब आएंगे? कैन आई से एट अ टाइम विच इज एलसीएम ऑफ दिस 30 एंड 20, एलसीएम ऑफ 30 एंड 20 दैट इज 60 सेकंड्स के बाद में दोनों एक साथ में स्टार्टिंग पॉइंट पे आएंगे। सो दिस इज हाउ यू सॉल्व दिस क्वेश्चन गाइस, समझ में आ रहा है सबको? So exactly the same thing has been mentioned. So both of them will be at the starting point after the time which is LCM of 30 and 20. Achha, please understand this point. The faster one meets or overtakes the slower one when they are running in the same direction for the first time, when the faster one gains one lap over the slower one. Ab iska matlab kya hua guys? Suno dhyan se. Do log daudna shuru karte hai. A and B. ठीक है, ए 15 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ता है, बी 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ता है। सपोज रेस ट्रैक 300 मीटर का है, तो दोनों सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं। अब हमें पता करना है कि दोनों ने साथ में दौड़ना शुरू किया तो ए कब बी को वापस क्रॉस करेगा, तो वो तब क्रॉस करेगा जब ए बी से 300 मीटर ज्यादा कवर कर लेता है, मतलब एक लैप ज्यादा कवर कर लेता है। अब यहां पे ए को बी के ऊपर एक लैप ज्यादा कवर करने में कितना टाइम लगेगा, तो कैन आई से द रिलेटिव स्पीड ऑफ ए ओवर बी इज 5 मीटर पर सेकंड। एट दिस स्पीड ए को 300 मीटर ट्रैवल करना है तो कितना टाइम लगेगा, 60 सेकंड का टाइम लगेगा कि नहीं? सो मतलब ए विल क्रॉस वंस अगेन बी यू नो आफ्टर 60 सेकंड, और फिर हर 60 सेकंड पे ए बी को ओवरटेक करता रहेगा, मतलब ए बी के ऊपर एक लैप गेन करता रहेगा। अगर ये ऑपोजिट डायरेक्शन में है गाइस तो सिमिलर सिचुएशन रहता है, यू नो इफ टू पार्टिसिपेंट्स आर रनिंग इन द सेम डायरेक्शन द फास्टर वन नीड्स टू कवर वन लैप मोर देन द स्लोअर वन टू ओवरटेक हिम। इफ द टू पार्टिसिपेंट्स आर रनिंग इन द ऑपोजिट डायरेक्शन दे विल टुगेदर हैव टू कवर वन लैप एट द रिलेटिव स्पीड। मतलब ए इस तरफ दौड़ रहा है, बी इस तरफ दौड़ रहा है, तो दोनों पहली बार कब मिलेंगे, तो जब दोनों ने मिलके ये पूरा 300 मीटर का डिस्टेंस तय कर लिया तब। तो ऐसे 300 मीटर कवर करना पड़ेगा, कौन सी स्पीड से, रिलेटिव स्पीड से। सो गाइस अल्टीमेटली ऑल द रेसेस क्वेश्चन आर बेस्ड ऑन रिलेटिव स्पीड। आर यू ऑल क्लियर विद दिस पॉइंट एवरीवन, है ना? सो सर्कुलर रेस क्वेश्चंस कैन आल्सो बी ऑफ टू पार्टिसिपेंट, थ्री पार्टिसिपेंट। गाइस थ्री पार्टिसिपेंट वाले थोड़े ज्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाते हैं, यू रियली डोंट नीड टू टैकल इट राइट नाउ अनलेस यू आर प्रिपेरिंग फॉर कैट। तो कैट के लिए मैं अलग सेशन रख रहा हूँ, तो उसमें ये थ्री पार्टिसिपेंट्स वाले क्वेश्चंस भी मैं आपको कराऊंगा। एंड वन नीड्स टू यूज कॉन्सेप्ट ऑफ रिलेटिव स्पीड टू सॉल्व दिस काइंड ऑफ क्वेश्चंस, है ना? जैसे कैन यू प्लीज ट्राई टू आंसर दिस क्वेश्चन एवरीवन, प्लीज ट्राई टू आंसर दिस क्वेश्चन, इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन। अ पर्सन स्टार्ट जॉगिंग ऑन अ सर्कुलर ट्रैक ऑफ 300 मीटर,
लेंथ एट अ स्पीड ऑफ 18 किलोमीटर पर आवर. सी 18 किलोमीटर पर आवर है तो आप उसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहो तो 5 मीटर पर सेकंड लिख सकते हो. व्हेन विल ही बी एट अ पॉइंट विच इज डायमेट्रिकली ऑपोजिट टू द स्टार्टिंग पॉइंट फॉर द फोर्थ टाइम. अब इसका क्या मतलब हुआ, व्हेन विल ही बी एट अ पॉइंट विच इज डायमेट्रिकली ऑपोजिट टू द स्टार्टिंग पॉइंट फॉर द फोर्थ टाइम. गाइस कब होगा ये दोस्तों, देखो सिचुएशन कैसा है समझ लो. दिस इज दैट सर्कुलर ट्रैक. सपोज पर्सन इज ए, उसने यहां से दौड़ना शुरू किया एट द स्पीड ऑफ 5 मीटर पर सेकेंड. द ट्रैक इज ऑफ 300 मीटर और ये पॉइंट जो है ना इसको डायमेट्रिकली ऑपोजिट पॉइंट कहते हैं. तो यहां पे वो पहली बार कब आएगा, तो कहने से 150 मीटर ट्रैवल करके वो यहां पे आएगा. सो फर्स्ट टाइम कब आएगा, 150 मीटर ट्रैवल करना है एट अ स्पीड ऑफ 5 मीटर पर सेकंड. सो कितना टाइम लगेगा, 30 सेकंड के बाद में. फिर यहां पे वो आ गया, अब वापस यहां पे आने के लिए उसको पूरा 300 मीटर तय करना पड़ेगा, ठीक है ना. सो सेकंड टाइम कब आएगा, 300 मीटर कवर करना पड़ेगा एट अ स्पीड ऑफ 5 मीटर पर सेकंड. तो 60 सेकंड्स और लगेंगे उसको, सो दैट इज 90 सेकंड के बाद में आएगा. फिर थर्ड टाइम कब आएगा, और 60 सेकंड लगेंगे उसको. So, 150 सेकंड के बाद आएगा, करेक्ट. आफ्टर 210 सेकंड्स, अमन इज करेक्ट. मनीषा इट विल बी 210 सेकंड्स एज आई हैव रिटन ओवर हियर. एंड फिर चौथी बार आएगा 210 सेकंड्स के बाद में. क्या ये समझ में आया सबको, एवरीवन? यस, ओके, चलो. सो नाउ लेट्स टेक अप द टेस्ट. सो प्लीज स्टार्ट योर अनअकैडमी लर्निंग ऐप. एवरीवन प्लीज ओपन योर अनअकैडमी लर्निंग ऐप, ठीक है ना, जल्दी से ओपन करो. हाउ मेनी ऑफ यू आर अप फॉर टेस्ट गाइस, शो मी अ थम्स अप. टेस्ट लिखना है आपको, क्योंकि ये लोग तो चले गए, तो टेस्ट कौन लिखेगा गाइस? अर्श इज सेइंग यस, जो भी टेस्ट लिखना चाहता है यस लिखो. देयर शुड बी एटलीस्ट 10 स्टूडेंट्स, एटलीस्ट 10 स्टूडेंट्स होने चाहिए दोस्तों. तो ये ऐप बुरा मान जाता है, ठीक है ना. जल्दी से बताओ मुझे कितने लोग हैं, मुझे तो यहां पे कम ही लोग दिख रहे हैं अभी. बाकी के कहां गए, टेस्ट का नाम लेके भाग गए सब लोग. क्या और कोई टेस्ट लिखना चाहता है? कितने लोगों ने यस का? अर्श, अमन एंड मनीषा, 3 स्टूडेंट सेड यस. सो अर्श, अमन एंड मनीषा, कैन यू प्लीज इन्फॉर्म इन द ग्रुप एंड आस्क अदर स्टूडेंट्स टू ज्वाइन अस क्विकली. जो भी आपके कैट के ग्रुप से या दूसरे एप्टीट्यूड के ग्रुप से, सबको बताओ क्या जाओ टेस्ट शुरू कर रहे हैं. आई शेयर द कोड. गाइस टेस्ट कैसे लेना है आप सबको पता है ना, प्लस में जाओ, फिर नीचे टेस्ट पे क्लिक करो, और टेस्ट पे क्लिक करने के बाद आपको ऐसा आएगा तो उसमें लाइव क्विज पे क्लिक करो. प्लीज क्लिक ऑन लाइव क्विज, उसमें नीचे स्क्रॉल करो और ज्वाइन क्विज करो नीचे की तरफ, और फिर आपको क्विज कोड पूछेगा. तो ये कोड मैं आपको देता हूं, वो आपको एंटर करना है. सो लेट मी गिव यू द क्विज कोड गाइस. टाइम स्पीड डिस्टेंस का हम टेस्ट कंडक्ट करेंगे अभी, ठीक है ना. श्योर, टीएसडी इतने क्वेश्चन रखे, सो लेट्स कीप 10 क्वेश्चंस गाइस. एंड एक चीज मैं बता देता हूं, ध्यान से सुनो मुझे एवरीवन. सो यू नीड टू आंसर एवरी क्वेश्चन, आपको हर एक क्वेश्चन का ऑप्शन सिलेक्ट करना है. आर वी क्लियर अबाउट दिस? आपको क्वेश्चन आता है या नहीं आता है, आपको कुछ ऑप्शन तो सिलेक्ट कर ही लेना है. सो मेक श्योर दैट यू आर अटेम्प्टिंग ऑल द 10 क्वेश्चंस. शो मी अ थम्स अप इफ यू आर क्लियर अबाउट द इंस्ट्रक्शंस.
ठीक है, हर एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, हर एक क्वेश्चन के लिए मैं आपको 80 सेकंड्स का टाइम दूंगा। ठीक है, मुझे लग रहा है बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, अच्छे वाले क्वेश्चन है, आप कर सकते हो आराम से। यस, सो एवरीवन मेक अ पॉइंट कि आप हर एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो, प्लीज एंटर दिस कोड 020566। ये तो पुणे का लैंडलाइन नंबर टाइप लग रहा है मुझे, 020566, फिर आगे के डिजिट्स मिसिंग है, अच्छा कोड है ये। तो जल्दी से ये कोड एंटर करो एवरीवन अनअकैडमी लर्निंग ऐप में, और यहां पे मुझे ज्वाइन करो। वंस एवरीवन हैज ज्वाइन, सो वी विल स्टार्ट द क्विज। प्लीज आस्क ऑल योर फ्रेंड्स टू ज्वाइन अस गाइस, कम ऑन। मनीषा ने ज्वाइन कर लिया, और किसने ज्वाइन किया? अर्श कहां रह गए तुम भाई? अमन, अर्श एंड बाकी लोग, सब लोग ज्वाइन करो। प्रणव एंड अदर, चेतन, ऋतुजा, आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू ज्वाइन मी। सचिन, कम ऑन गाइज, क्विकली ज्वाइन मी फॉर द टेस्ट। अश्विनी, शिवानी, प्लीज ज्वाइन मी फॉर द टेस्ट। गाइस कोई ज्वाइन भी कर रहा है? ठीक है, अर्श ने ज्वाइन किया शायद। व्हाट अबाउट अदर्स? ग्रेट, चलो तीन लोग हुए। अरे 10 तक ले जाओ यार इसको, कोई 10 लोग तो ज्वाइन करो। व्हाट अबाउट अदर्स? आई थिंक अर्श, अमन एंड मनीषा तीन लोगों ने ही ज्वाइन किया है। इज देयर एनीवन एल्स हु इज ज्वाइनिंग गाइस? अगर आप ज्वाइन कर रहे हो तो जल्दी से मुझे बताओ, टाइप यस इन द चैट बॉक्स, नहीं तो मैं टेस्ट शुरू कर रहा हूं। Type yes in the chat box if you are joining me. Okay, guys, so chalo, let me start the test. ठीक है? Four people have joined. Fine guys, so yeah, I'm starting the quiz. ठीक है, please take the test. Everyone, I'm here only.
गाइस प्लीज अटेंड ऑल द क्वेश्चंस. Thank you.